नमस्कार दोस्तों, मैं ललित इलेक्ट्रॉनिक यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत करता हूं। अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। ये वाला टीवी में आवाज़ वाला फॉल्ट है, उसे रिपेयरिंग करेंगे। चलो स्टार्ट करते हैं, देख लेते हैं इसको। पहले आवाज़ भी नहीं है, बटन को भी लगाते हैं। ये देखो आवाज़ 25 पॉइंट है, फिर भी आवाज़ नहीं आ रहा है। ठीक है, आवाज़ को चेक करते हैं इसका। बाकी क्लियर चालू है। ये देखो आवाज़ एक भी नहीं है। ठीक है, चलो खोलते हैं अब। ये देखो खोल लिए हैं। ठीक है, ये वाला सेंसर का है, माइक बटन का है, ये वाला स्पीकर का है, ये वाला मेल लीड का है। ठीक है, अब चलो चालू करते हैं इसको, उसके बाद देखते हैं क्या रिस्पॉन्स आता है। ठीक है, ये देखो क्लियर है। चालू कर देखते हैं इसको, पहले चेक कर लेते हैं उसके बाद। ठीक है, ये देखो चालू कर ली हैं। उधर भी देखो चल रहा है। ये देखो स्पीकर में आवाज़ नहीं आ रहा है। ठीक है, अभी चेक करते हैं इसको। 106.8 वोल्ट। ठीक है, ये देखो इसमें 26.6 वोल्ट। ठीक, ये देखो ये वाले में 11 वोल्ट। ठीक है, ये रहा आवाज़ वाला, इसमें 17 वोल्ट दिखा रहा है। 17 वोल्ट 2 ठीक है, इसके आवाज़ वाले को देखते हैं। 17 वोल्ट का यहाँ से यहाँ, हाँ यहाँ पे भी इतना ही दिखा रहा है। ठीक है, और यहाँ से यहाँ, ये देखो यहाँ भी इतना ही दिखा रहा है। 17 वोल्ट दिखा रहा है। ठीक है, आवाज़ आ रहा है आईसी में। आईसी से इनपुट नहीं हो रही, इससे उसे इनपुट होता तो यहाँ से यहाँ आ जाता। ठीक है ना, आईसी ठीक है। ये वाला आवाज़ वाला इधर से देखना पड़ेगा। ठीक है, अभी फ़िलहाल खाली है। ये वाला पिन में आ रहा है आवाज़, ये वाला पिन में नहीं आ रहा है। ये वाला जम्फर को इसमें लगा देंगे, उसके बाद आवाज़ क्लियर चालू हो जाएगा। ठीक है ना, चलो करते हैं, उसके बाद बताते हैं। ठीक है, इसको इसमें लगा था, इसमें कर देंगे। ये वाला आवाज़ में, ये वाला में, उसके बाद क्लियर चालू हो जाएगा। ठीक है ना, इसको ऐसे कर देते हैं, उसके बाद चालू हो जाएगा। ठीक है, पहले चेक कर लेते हैं। ये वाला में ये सोल्डिंग नहीं किए हैं, ये वाला में था पहले, इसमें लगा दिए हैं। ये देखो इसे टच करते हैं, ये देखो क्लियर चालू हो जाएगा। ठीक है, इसे सोल्डिंग करते हैं, उसके बाद देखते हैं। ठीक है, कंप्लीट चालू हो जाएगा। क्या आईसी ठीक था? ये वाला आईसी है मेन आईसी, इसमें से आवाज़ नहीं आ रहा था। ठीक है ना, दूसरे वाले में किए हैं तो इसमें आवाज़ आ रहा है। अब इसे सोल्डिंग कर देते हैं, जम्फर को लगा देते हैं, उसके बाद आवाज़ क्लियर हो जाएगी। ये देखो सोल्डिंग कर लिए हम। ठीक है ना, इसमें था पहले, इसमें निकाल कर इसमें कर दिया जम्फर को, ये वाला कनेक्शन को। ठीक है ना, अभी इसको सोल्डिंग कर लिए हैं। ठीक है, ये वाला जम्फर से इसमें निकाल कर सोल्डिंग कर लिए हैं। ठीक, अब चालू करते हैं। ये देखो ऑन करते हैं, लीड लगा हुआ है, ये लगा। ठीक, चालू हुआ, देखो आवाज़ आ जाएगा, पिक्चर भी आ जाएगा। ये देखो आवाज़ आ गया है ना। ठीक है, ये देखो पिक्चर भी चल रहा है। अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना ललित इलेक्ट्रॉनिक यूट्यूब चॅनल। सुंदरी हे बघ, मी माझी मला जरा यांच्याशी बोलायचं.